बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत तबीयत अलील है, 1 महीने से खांसी सर्दी, दुआ कीजिए। सिर्फ सुबह मिले अरबाज वफन भिवंडी मुंबई। कलौंजी लेना, शहद लेना, अदरक लेना, गुड़ लेना, लौंग लेना, इन सबको खरल करके एक चटनी बना लेना, उसको खा लेना, अल्लाह शिफा देगा। मैं दुआ करता हूँ अल्लाह शिफा अता फरमाए। खांसी के लिए मुजर्रब है।